तो आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं न्यूली लॉन्च मीवी प्ले को इस मीवी रोम 2 के साथ। दोनों ही 5 वॉट के ब्लूटूथ स्पीकर है और दोनों में आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे मीवी प्ले में आपको IPX4 का रेटिंग देखने को मिलता है। इसका मतलब अगर इसको लाइट रेंज वगैरह में अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे जो मीवी रोम 2 है यहाँ पे कोई ऑफिशियली रेटिंग आपको अवेलेबल मेंशन नहीं किया है कहीं पे। लेकिन यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर डिवाइस है डस्ट प्रूफ है और वाटर प्रूफ है, तो इसी मामले में ये थोड़ा सा बेहतर ऑप्शन होता है इस मीवी प्ले के साथ। लेकिन जो मेजर डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको प्राइस में देखने को मिलेगा। ये जो मीवी प्ले है आपको अभी लॉन्च के दौरान आपको 800 रुपीज़ में ही मिल जाएगा और हो सकता है बाद में इसका प्राइस अप टू 1000 रुपीज़ तक इंक्रीज हो सके। और ये जो मीवी रोम 2 है ये आपको अभी के लिए 1200 में मिल जाएगा और ऑफर के दौरान ये भी ऑलमोस्ट 1000 रुपीज़ के आसपास आपको ये देखने को मिलेगा। तो बेसिकली देखा जाए तो यहाँ पे जो दोनों में प्राइस डिफरेंस 200 से लेके आपको 400 तक देखने को मिलेगा। और इसी प्राइस के डिफरेंस में यहाँ पे ये जो मीवी प्ले में आपको 12 आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिलता है और रोम 2 में आपको 24 आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिलता है। और अभी ऑलमोस्ट सभी घर से ही काम कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन क्लासेस घर से ही कर रहे हैं। तो अगर आप ज़्यादातर टाइम ईयरफोन वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो आपके कान में शायद दर्द हो रहा होगा, तो यहाँ पे ये दोनों ब्लूटूथ स्पीकर आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है। अल्टरनेटिवली आप इसको यूज़ कर सकते हैं अगर इसका माइक क्वालिटी भी अच्छा हो। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में इन दोनों का माइक क्वालिटी कैसा है वो भी टेस्ट करेंगे, साथ में इसका साउंड क्वालिटी इन दोनों में से कौन सा बेहतर है वो भी पता लगाएंगे। तो वीडियो में बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखिए। सो हेलो एवरीवन, माय नेम इज अभिजीत, वेलकम टू माय चैनल डे बाय डे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और आगे आने वाले अपडेट्स के लिए ये सब्सक्राइब बटन के साथ इस बेल आइकन में ऑल दबाइए। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू और बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से। तो ये मीवी प्ले में आप देख सकते हैं यहाँ पे कम्प्लीटली प्लास्टिक बिल्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको ये LED लाइट और एक माइक का यहाँ पे मिल जाता है और बटन से यहाँ पे देखने को मिलता है। बटन्स थोड़ा सा मुझे मतलब ज़्यादा प्रेशर देना पड़ रहा है, सारे रिक्वायर्ड बटन से आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको इस कवर के नीचे ये ऑक्स और ये माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी पीछे की तरफ अगर आप यहाँ पे देखेंगे आपको कुछ इस तरह से ग्रिप देखने को मिलेगा जिसके वजह से ये सरफेस है थोड़ा सा स्टेबल बनकर रहेगा। और ऊपर की तरफ यहाँ पे इस तरह से ग्रिल देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको ऑडियो आउटपुट मिल जाएगा। और मीवी रोम 2 में आपको यहाँ पे फ्रंट में पूरा एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाता है। और एक कम्प्लीटली साइड वाला जो मटेरियल आपको रबर देखने को मिलता है और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से ग्रिप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो ये मीवी प्ले वाला ग्रिप मुझे ज़्यादा बेहतर लगा इस मीवी रोम 2 से। बाकी इसमें भी आपको पीछे की तरफ आपको प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलता है, तो इसका आप ध्यान रखें। और यहाँ पे जैसे सारा बटन से यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे एक LED लाइट भी दिया गया है। और इसी मीवी रोम 2 में आपको इस साइड पे ये कवर देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको ये ऑक्स केबल और चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा। और ये कुछ इस तरह से मतलब आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये मीवी प्ले में ये कम्प्लीटली मतलब रोटेट हो सकता है, बहुत ही फ्लेक्सिबल है। लेकिन ये एक्चुअली यहाँ पे वन डायरेक्शनली ये ओपन होगा और क्लोज होगा। बाकी माइक का प्लेसमेंट आपको यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिज़ाइन के मामले में ये मीवी प्ले बहुत ही अच्छा यूनिक लग रहा है और मीवी रोम 2 थोड़ा सा क्लासिक लग रहा है। और बिल्ड क्वालिटी में ये मीवी रोम 2 का बिल्ड क्वालिटी मुझे ज़्यादा बेहतर लगा क्योंकि यहाँ पे आपको मेटल और रबराइज टाइप का मटेरियल यूज़ किया गया है जिसके वजह से इसका ड्यूरेबिलिटी थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। तो अभी हम देखते हैं दोनों स्पीकर की जो साउंड क्वालिटी कैसा है। तो आपको मैं यहाँ पे रेकमेंड करूँगा कि आप अपना हेडफोन का इस्तेमाल कीजिए। और यहाँ पे हम माइक क्वालिटी भी चेक करेंगे इन दोनों के स्पीकर में आपको माइक क्वालिटी कैसा है। और यहाँ पे मैं पर्टिकुलरली नॉन कॉपीराइट वाला म्यूजिक यूज़ करूँगा। अगर आपको हिंदी सॉन्ग्स वगैरह चाहिए तो इसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। ये दोनों स्पीकर का जो हिंदी सॉन्ग में आउटपुट कैसा है आप वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं।
आवाज आप सुन रहे हैं ये आवाज आपको इसी मीवी प्ले ब्लूटूथ स्पीकर से मिल रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्टेंस ऑलमोस्ट 1 फीट के आसपास है। और यहाँ पे अपना मैं फैन भी चालू किया हूँ ताकि अगर बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत नॉइज हो तब आपको इसी स्पीकर से जो माइक क्वालिटी कैसा है आपको पता चलेगा कि ऑपोजिट पर्सन को इसी स्पीकर से कैसे आउटपुट सुनाई देने वाला है। तो अभी ये जो आवाज आप सुन रहे हैं ये आवाज आपको मीवी रोम 2 से मिल रहा है। और यहाँ पे भी सिनेरियो सेम है कि डिस्टेंस यहाँ पे आपको 1 फीट का, और यहाँ पे मैं फैन भी चालू किया हूँ ताकि आपको आइडिया लगे कि यहाँ पे आपको जो माइक क्वालिटी आपको कैसे देखने को मिलेगा। सो फाइनली हम बात कर लेते हैं कि आपको इन दोनों में से कौन सा कंसीडर करना चाहिए। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में अगर देखेंगे तो डिज़ाइन में ये जो मीवी प्ले मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा, यूनिक लगा और मुझे ये पर्सनली पसंद आया है। लेकिन बिल्ड क्वालिटी के बारे में मैं बताऊं तो ये जो रोम 2 है यहाँ पे आपको इस तरह से एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इसका जो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बेटर हो जाता है और ये बहुत ही ड्यूरेबल हो जाता है। और साइड में आपको कंप्लीटली यहाँ पे रबरेज टाइप का मेटल देखने को मिलता है, बस पीछे की तरफ आपको प्लास्टिक देखने को मिलता है और हो सकता है कि ये स्क्रैच हो जाए। तो आप ये ध्यान रखेंगे इस एरिया को आप इस तरह से नीचे ना रखें, आप हमेशा इसको इस तरह से ही यूज़ करें। लेकिन यहाँ पे इस मीवी प्ले में आपको कम्प्लीटली प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलता है और चांस है कि ये स्क्रैच जल्दी हो जाए, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखें। डिज़ाइन अच्छा है लेकिन बिल्ड क्वालिटी के मामले में प्लास्टिक बिल्ड होने की वजह से यहाँ पे आपको ज़्यादा स्क्रैचेस वगैरह आ सकते हैं। और बाकी रहा इन दोनों में से आपके लिए पॉकेट फ्रेंडली कौन सा रहेगा। कंपनी क्लेम करती है कि ये पर्टिकुलर मीवी प्ले पॉकेट फ्रेंडली है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा बल्कि है, आपके पॉकेट में अगर ये फिट भी हो जाए दिखने में बहुत ही ऑड लगेगा। लेकिन सेम टाइम में ये जो मीवी रोम 2 है आप देख सकते हैं इसका जो डिज़ाइन है आप इजीली इसको पॉकेट में कैरी कर सकते हैं। तो पॉकेट फ्रेंडली के मामले में आपको मैं इस मीवी रोम 2 को ही आपको रिकमेंड करूँगा। अगर आप बाहर ज़्यादातर अपने स्पीकर को ले जाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे मीवी रोम 2 आपके लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। और साउंड क्वालिटी के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको 19-20 का फ़र्क है। 19-20 के फ़र्क में आपको ये थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा और मीवी रोम 2 में आपको थोड़ा सा यहाँ पे बेहतर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे माइक क्वालिटी दोनों का सिमिलर है। आपको मैं जिस तरह से डेमो दिखाया था, मतलब बैकग्राउंड में नॉइज़ वगैरह अगर रहता है तो आपको यहाँ से कैसे आउटपुट मिलेगा, वहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं कि इन दोनों में से आपको माइक क्वालिटी कैसे मिल जाएगा। और यहाँ पर जो प्लेबैक टाइम आपको इस तरह से 12 आवर्स देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको 24 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलता है। तो मेरा मानना है अगर आप 800 और 1200 का डिफरेंस है तो आप इसके लिए जा सकते हैं। लेकिन जिस मोमेंट में इसका 800 और ये आपको 1000 रुपीज़ में मिल रहा है तो आप ज़रूर इसको कंसिडर कीजिए। 200 आप ज़्यादा देखिए, यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट डबल प्लेबैक टाइम मिलता है और यहाँ पे हल्का सा आपको ऑडियो क्वालिटी में भी एनहांस देखने को मिलता है। और बाकी इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको एक कूपन कोड दूंगा जिसकी मदद से आप इसको अभी मीवी.com में और भी कम प्राइस में खरीद सकते हैं। वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर उसको चेक कीजिए। और अभी भी अगर आपको ये दोनों ही प्रोडक्ट के रिलेटेड कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके वहाँ पे भी डीएम कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और हमारे इसके साथ साथ एक टेलीग्राम में चैनल है जहाँ पर हम यूजफुल प्रोडक्ट का लिंक डालते रहते हैं और हो सकता है कि आपके लिए वहाँ से कोई एक प्रोडक्ट आपके लिए हेल्पफुल हो। तो आज के इस वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल दैट टेक केयर, बाय बाय।